तो हेलो गाइस, हम आ रखे हैं गाँव और आज हम बनाने वाले हैं चाउमीन। चाउमीन बनाने के लिए सबसे पहले हमने कढ़ाई पे तेल गरम किया, उसमें डाले हमने कटे हुए प्याज, कटी हुई पत्ता गोभी और शिमला मिर्च। इसे अच्छे से मिला लिया और इसके बाद हम इसमें डालेंगे नूडल्स। डालने के बाद हम इसमें डालेंगे कुछ स्पाइसेस जैसे मिर्च, नमक और उसके बाद इसमें थोड़ा विनेगर और सोया सॉस डालेंगे। ये सब डालने के बाद हमने अच्छे से मिला लिया और हमारी टेस्टी चाउमीन बनकर रेडी है। और हम पहाड़ों के प्यारे व्यू के साथ अब इस चाउमीन को एंजॉय करते हैं।